एक लड़का वीडियो गेम खेल रहा होता है। तभी उसका माँ उसके लिए एक गिफ्ट लेके आती है। जब वो गिफ्ट को खोलते हैं तब उसमें से एक प्यारा सा कुत्ता बाहर निकल आता है। तब वो लड़का बहुत खुश होता है और कुत्ते को प्यार से उठा लेता है। तभी उसको पता चलता है कि कुत्ते का एक पैर कटा हुआ है और वो गुस्से में आके कुत्ते को नीचे गिरा देते हैं। फिर वो कुत्ते एक बॉल लेके आते हैं और लड़का गुस्से में आके उस बॉल को किक मार देते हैं। फिर कुत्ता खुशी से बॉल के साथ खेलने लगता है और लड़का देख रहा होता है। फिर वो लंगड़ा कुत्ता गिरते गिरते बॉल को लड़के के पास लेके आता है। तब जाके लड़के को उस कुत्ते पर प्यार आ जाता है। वो सोचता है कि ये कुत्ता कितना प्यारा है। उसके बाद क्या होता है जान के आप लोगों की होश उड़ जाएगी। होश उड़ने से पहले अगर आप इंडिया से हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। असल में वो लड़का भी लंगड़ा होता है और फिर दोनों घर के बाहर खेलने जाते हैं। वैसे आपको कुत्ता पसंद है या बिल्ली? कमेंट में जरूर बताइए।